ਸਾਂਝ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦਾ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਨਿਰਮਲ ਕੁੜਾ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਚੰਦ 'ਤੇ ਪਲਾਟ ਖਰੀਦ ਲਿਆ ਹੈ, ਚੰਦ 'ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਮਿੰਨੀ ਸਿੰਘਾਪੁਰ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸਲ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਂਝ ਟੀਵੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅਸਲ ਤਸਵੀਰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਕੀ ਹੈ। ਆਓ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰਤਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਸਮਾਨਤਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਪਰ ਅਫਸੋਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ 72 ਸਾਲ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕ ਅੱਜ ਜੋ ਅਮੀਰ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵੇਲੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅਮੀਰ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਗਰੀਬ ਸੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਗਰੀਬ ਹੋਇਆ। ਪਰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਭਗਤਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੁਪਨਾ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਾਬਰਤਾ ਹੋਵੇ। ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਨਿਰਮਾਤਾ ਨੇ ਸੁਪਨਾ ਲਿਆ ਸੀ, ਸੰਵਿਧਾਨ ਵੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਹੀ ਬਰਾਬਰਤਾ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਅਫਸੋਸ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਅੱਜ ਚੰਦ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਲਾਟ ਕਟਵਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਰਜਿਸਟਰੀਆਂ ਕਰਵਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਰਹਿਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਘਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਦੁਸਾਂਝ ਕਲਾਂ ਕਸਬਾ, ਜਿੱਥੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣਾ ਪੇਟ ਪਾਲਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਸੀਜ਼ਨ ਕਣਕ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਝੋਨੇ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੋਵੇ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੰਬਾਈਨ ਚਲਦੀ ਦੇ ਮਗਰ ਜੋ ਦਾਣੇ ਕਿਰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਕਿਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਚੁਗਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਦੂਜੀਆਂ ਸਟੇਟਾਂ ਤੋਂ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਟ੍ਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਆਪ ਕਹਾਂ ਸੇ ਆਏ ਹੋ ਭਈਆ? ਬਨਾਰਸ ਚੰਦੌਲੀ। ਕਿਤਨਾ ਸਮਾਂ ਲਗਤਾ ਵਹਾਂ ਸੇ ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਆਨੇ ਕੋ? ਦੋ ਦਿਨ ਸਮਾਂ ਲਗਤਾ। ਦੋ ਦਿਨ ਵਹਾਂ ਕੈਸਾ ਰਹਿਣਾ ਸਹਿਣਾ ਹੈ ਆਪਕਾ? ਵਹਾਂ ਅੱਛਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਰ। ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਨਹੀਂ। ਆਪਕਾ ਆਪਣਾ ਘਰ, ਆਪਕੀ ਖੇਤੀ, ਆਪਕਾ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ਨਸ, ਆਪਕਾ ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ ਵਹਾਂ? ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਰ, ਘਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਆਵਾਸ ਮਿਲਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਰਹਿਣੇ ਕਾ ਘਰ ਮਿਲਾ ਹੈ। ਉਧਰ ਕੋਈ ਕਮਾਨੇ ਕਾ ਜ਼ਰੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਰ। ਵਹਾਂ ਜਹਾਂ ਸੇ ਜਾਕਰ ਆਪ ਵਹਾਂ ਪੇ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈ? ਅਬ ਐਸਾ ਹੀ ਰਹੇਂਗੇ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਕਣਕ ਚੁਨਾ ਹੈ ਉਸੇ ਕਾਟ ਕਰ ਰੱਖ ਦੇਂਗੇ, ਉਸੇ ਖਾਏਂਗੇ ਬਸ। ਕਾ ਜਹਾਂ ਆਪ ਜਿਰੀ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਂਗੇ ਉਸੇ ਹੀ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਭਰ ਖਾਤੇ ਰਹੇਂਗੇ, ਖਾਏਂਗੇ। ਉਸ ਬੱਚੇ ਆਪਕੇ ਪੜ੍ਹਤੇ ਲਿਖਤੇ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ। ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਤੇ? ਨਹੀਂ। ਤੋ ਕਭੀ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਸਰਕਾਰ ਕਾ ਕੋਈ ਨੁਮਾਇੰਦਾ, MLA, MP, ਕੋਈ ਔਰ ਆਦਮੀ ਆਇਆ ਕਭੀ? ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ, ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮੇਰੇ ਕੋ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਇੱਥੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇਹ ਭਾਵੇਂ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਣੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਸ ਬਨਾਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ, UP ਦੇ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜਿਵੇਂ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਪੰਛੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਦੀਆਂ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ, ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚੋਗਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਾਂ ਸੇ ਆਏ ਭਈਆ? ਬਨਾਰਸ ਸੇ। ਬਨਾਰਸ ਸੇ
उधर आपके पास क्या प्रॉपर्टी है, क्या रहने के लिए घर है, कैसा पैसा कमाने का जरिया है या जमीन है? जमीन नहीं है और कमाने को बहुत कम रेट मिलता है हम लोग को खाने पीने के लिए। रेट कम मिलता है मजदूर लोग को। जैसे आप यहाँ बहुत तरसजोग हालात में आप झुग्गी बना के रह रहे हैं, वहाँ आपके घर कैसे हैं? वहाँ कुछ मिला है, दिए है मोदी ने, आवास मिला है उसमें, और उसमें अच्छा नहीं बनाए, फिर भी उसमें रह रहे हैं हम। उसमें आप उधर बिजली है? बिजली है, बिजली है, इधर बिजली पानी सब सहूलतों से अलावा रह रहे हैं आप? इधर अच्छा पड़ता है रहने। काम कोई है? कोई नहीं काम है। काम कोई नहीं? कोई नहीं। आप लोग भैया कहाँ से आए हैं? अमन अली बनारस ले। क्या नाम है आपका? हमारा रीता। रीता जी आप यहाँ पे कितनी देर के बाद आते हैं? कितनी आज होगा, 10 दिन जैसे के साल बाद आते हैं। गेहूं की कटाई पे भी आते हैं? गेहूं की कटाई में कभी आती है कभी नहीं आती है। जीरी पे आते हैं? हाँ जीरी पे आते हैं। ये जीरी पे जब आए हैं तो यहाँ पे कितना दिन रहेंगे आप? अब यहाँ रहेंगे 40 दिन। 40 दिन में कितना कमा लेते हैं? पिछले साल कितना कमाया था? अरे पिछले साल का भी ला जाते हैं तो 10,000-12,000। 10,000 एक परिवार ने? हाँ, हाँ। अकेले अकेले नहीं, दो मिलके। दो बंदा 40 दिन में कमाएगा 12,000। 12,000 वो कितने देर में खाएंगे आप? उधर कोई काम है आपके पास? कोई काम नहीं है। सोहनी रोपनी करता है तो 5 किलो चावल मिलता है, और 50 रुपया सोहनी में 12 बजे का मिलता है। 50 रुपया? हाँ। पूरा दिन का? हाँ आधा दिन का। आधा दिन का 50 रुपया आपको काम करने का मिलता है। वो काम रोजाना मिलता है आपको? नहीं नहीं, दो मेरे 10 दिन एक दिन पर 2 दिन मिल गया तो मिल गया, नहीं नहीं मिलता। वोट डालते हैं? हाँ वोट डालते हैं। सरकार बनाते हैं? हाँ सरकारी वोट डालते हैं। तो वो सरकार आपके पास दोबारा नहीं आती? नहीं नहीं, 5 साल में एक बार भी नहीं आती? नहीं एको बार नहीं आती है, हम लोग के पास नहीं आती है। कोई कोई आदमी का तो ऐसा घर बना ला सरकारी पर साल का कि चुहते रहा था, चारों बगला पानी चुहते है। बरसात हुआ ना तो बहुत पानी चू के घर में जाती है। आप कितना पढ़ाई किया? पढ़ाई एको नहीं किया है। नहीं किया? नहीं पढ़ाई। उधर स्कूल है? स्कूल है, बाकी पढ़ाने वाला कोई पढ़ाते पढ़ाते अच्छा नहीं है। पढ़ाते पढ़ाते दिन भर लड़का छुट्टी में खेलते रहता है, कोई गारंटी नहीं कि लड़का पढ़ाते है कि नहीं पढ़ाते है। जो पढ़ा लेगा उनको जॉब नौकरी को मिला है? नहीं कोई नौकरी नहीं मिला। जिस तरह बनारस दे विच यूपी दे विच नौकरियां दी कमी लगती है, इसे तरीके दे नाल जिवें पंजाब दे विच अज साडे जिहड़े बच्चे ने वह नौकरियां तो वांझे होए ने, सरकारी नौकरियां खत्म होण दे किनारे ने, सरकारी अदारियां दे विच प्राइवेट भर्ती 5-6 हज़ार तक की जा रही है। जे पंजाब दे हालात पंजाब दीआं सरकारां ने ना सुधारे तो पंजाब दे हालात भी आने वाले समय दे विच यूपी दी तरह होंदे दिखाई दे रहे ने, क्योंकि आम लोगों के कोलों पढ़ाई खो ली है, सेहत सहूलत खो ली ने, रुजगार खो लिया है। तो देख रहे हैं असी कि ये झुग्गियां बना के बैठे इतने बनारस तो यूपी तो आए लोग जड़े ने वो किमें इतने गुजारा करते हैं। पंजाब के हालात यही हो सकते हैं जे सरकार ने पंजाब वाल ध्यान ना दिता। बच आप कहाँ से आए हैं? बनारस से। बनारस से आए हैं, क्या काम करते यहाँ पे? यहाँ पर झरिया बटोरिया करते हैं, जीरी गिरी इकट्ठा करते हैं। हाँ, इकट्ठा करते हैं। कितने बच्चे आपके? 5। 5 बच्चे हैं, पांचों में से कोई स्कूल में जाता है कि नहीं जाता? नहीं, पांचों के पांच स्कूल में कोई नहीं गया? नहीं, पैसा रहेगा तब तो पढ़ाएगा। पैसा कहाँ से आए हैं आप? हम लोग तो बड़गांव से आए। बनारस से आए हैं? हाँ। क्या काम करते हैं यहाँ पे? यहाँ पर ये करते हैं, बटोरता बीनता खाते है, मंगता खाते है बाबू। उधर मेहनत मजदूरी नहीं है, काम नहीं है? कहाँ है? नहीं है। कहाँ है बाबू? है नहीं। हमारा एक लड़का एक लड़की। जैसे आपको इधर काम करने के लिए आना पड़ता है, उधर काम नहीं है? अरे काम रहता है, ना खाता जीता का। जमीन है आपके पास उधर? कुछ नहीं है, कोई काम नहीं है, कोई जमीन नहीं है। देशवासी खान ता कितों खान, बड़ा बड़ा सवाल खड़ा हुंदा है। ये छोटे छोटे बच्चे ने, बच्चों के नाल उन्हां दे मापे ने, बनारस तो 3 दिन ट्रेन दे विच सफ़र करके इतों चोगा चुगन आए ने, ताकि वो साल भर का जड़ा चोगा है इकट्ठा करके ले जा सकन ते उत्थे अपना गुजर बसर कर सकन। बड़े दुखांत ये असल तस्वीर है साडे देश दी। ते ए बच्चे जे पढ़ लिख सकन गे ते तरक्की किमें करनगे?
जो बाबा साहब भीमराव डॉक्टर अंबेडकर जी ने अधिकार दिते सी संविधान दे विच बराबर की विद्या बराबर की सेहत सहूलत बराबर के अधिकार जिहड़े दिते सी ने रुजगार दे कित्थे ने साडे देशवासी जिहड़े साडे देश दे राजनेता समय समय दीआं सरकारां साडे लीडर साहिबान ने उन्होंने इस देश दे विच संविधान ना लागू करके देश दे विच अज भी बराबरता नहीं है। आप स्कूल में जाते हैं? नहीं। पढ़ना चाहते हैं? स्कूल में जाना चाहते हैं? बड़ा अफसर नहीं बनना चाहते आप? कुर्सी पे बैठना चाहते हैं? पंखा लगा होता है, बड़े बड़े अफसर होते हैं ना, वहाँ बनना चाहते हैं? आप स्कूल में जाते हैं? नहीं। स्कूल में नहीं जाते? हाँ। आप स्कूल में पढ़ाई किया है? नहीं, हमने पढ़ाई किया। स्कूल में पढ़ाई नहीं की ते बच्चे तरक्की किमें करनगे? पर यह है, इन्होंने आस उम्मीद छड़ दिती है कि इस देश दे विच साडा जिहड़ा जिंदगी हैगी आ असी झुग्गियां दे विच रह के ही गुजारा करना, इन्होंने आस छड़ दिती है। तो इन्हां दी आस दी जिहड़ी किरण बनन दी लोड़ है, साडियां सरकारां नूं लोड़ है, साडियां समाजिक संस्थावां नूं लोड़ है, साडियां धार्मिक संस्थावां नूं लोड़ है। हाँ माता, आप हम बोलते हैं कोई के तो बाबू ये सब दू सब बीघा था मन के तो पाँचों दू विषय नहीं है। सरकार तो कहाँ से पढ़ावल ली, कहाँ से लिखावल ली, अपन तो पेट भरता नहीं है। हाँ हम तो कहते कि सरकारी पटरी पह जा मन के आवास न कुछ भी कुछ नहीं बात, कहाँ कहाँ जा ली माता? उधर स्कूल नहीं है? स्कूल तो स्कूल वा रह के का करी? अपने पल्ले पहला सवारी तब ना पढ़ाई, वो कापी किताब के चाहिए के कावे से जाके पढ़ी। और सर मेनू मेनू उम्मीद है कि ये जड़ी आज दी जड़ी साड़ी फिल्म है वो दुनिया भर दे विच कल्ले कल्ले देश दे विच लोग देखदे होणगे। ये साडे देश दी असल तस्वीर है। लगता कि इन्होंने बहुत समय तो जिवें रोटी समय ते ना खाधी होवे, इन्हां दे शरीर दसदे ने, इन्हां दे बच्चियां दे शरीर दसदे ने, बच्चियां दे हालात दसदे ने, ऐ दसदे ने कि सानू पेट भर के रोटी नहीं मिलदी ते असीं बच्चियां नू पढ़ाउणा कित्थों हैगा। ये साडे देश भारत दी असल तस्वीर है। देश दे जिहड़े लीडर साहिबान ने जिन्हां नू जता के लोक भेजदे ने, वह दूजे मुल्कां दे विच बड़े बड़े वधिया ड्रैस पहन के उत्थों दे राजियां दे नाल हथ मिला के कहिंदे ने कि साडे देश ने बहुत तरक्की कीती है, पर असल तस्वीर उत्थे दे देश दे लोगां नू असीं दसणा चाहुंदे आ कि असल तस्वीर देश भारत की यह है जिन्ह ने दसिया कि सानू पेट भर के रोटी नहीं मिलती तो असी बच्चों को पढ़ाना कितों है। माता कितने बच्चे आपके? आपके तो हमारे तो चार छो पढ़े लायक। हाँ लड़का उधर उधर आपकी जमीन है जहाँ बीज के? हाँ नहीं बाबू, जमीन नहीं है, सरकारी डौला पर हम लोग है चकिया छतर में। वोठा का मनो को आधार कार्ड भी लिया ले देख ले, सरकार आई तो आज खनवा के फेंकवा दी तो हम लोग के बैठे के ठा नहीं है। जैसे ये युग्गी में आप रहते हैं, आपको डर नहीं लगता कोई सांप काट देगा, कोई जानवर काट देगा? अरे बाबू काट दे तो का कर ले, पेट नहीं तो दुनिया से भेंट कैसे हो, काट दे काट दे। पापी पेट का सवाल है, कोई सप कटे कोई ठूहा कसे, पर ये कह रहे ने कि असी इत्थे कमाउण दे लई पैसे आए हाँ, कोई इन्हां नू की किया जा सकता जो उन्होंने कोई सुख साधन नहीं है। तो इतने होर भी बहुत सारे बच्चों समेत देख रहे हैं कि किमें बैठे आ निराशा के मूड दे विच कि असल तस्वीर साडे देश दी देश दे लीडर साहबान ने इस तस्वीर दे जिम्मेवार। आप लोग कहाँ से आए भैया? बनारस। बनारस से आए, क्या काम करने के लिए आते हैं? जीरी। जीरी इकट्ठा? उधर काम नहीं मिलता आपको? नहीं नहीं मिलता। हाँ वोट तो डालते हैं ना आप? हाँ वोट मारते हैं। जिसको वोट डालते हैं वो लीडर लोग दोबारा आपके घर में सरकार नहीं आती कि आप ऐसे हालात में रह रहे हैं, आओ आपका हालात सुधार करेंगे? आते हैं मगर वो जनते चमचा थमचा है वो लोग ऊपर ऊपर खा जो चमचे छमचे हैं वो ही खा लेंगे। वो पंजाब दे विच भी बहुत सारे चमचे छमचे जो इन्होंने दसिया उन्होंने भी पंजाब का बेड़ा गर्क किया है। चमचे चमचिया ने जिमें बनारस का बेड़ा गर्क करके रखता है, इदा ही पंजाब दे विच भी इतों के जिहड़े जथेदार बने फिरते हैं जिहड़े चौधरी जिहड़े चमचे छमचे जिमें इन्होंने कहा उन्होंने पंजाब का भी बेड़ा गर्क कर देना है जेकर इत्थे इस देश के अंदर संविधान पूरी तरह लागू नहीं किया। गरीब है हम, कमाने खाने के लिए है, 10 दिन का महीना कमाए खाएगा फिर चल जाएगा। हम लोग के कुछ नहीं है। जब इधर से आप अपने घर चल जाएंगे तो उधर क्या कैसे गुजारा करेंगे? कैसे गुजारा करेंगे? जैसे मांग खा के गुजारा यहाँ करते तैसे और मांग खा के गुजारा करते हैं। हम लोग के कुछ नहीं है। देश दियां सरकारां उम्मीद है कि ये अज दी वीडियो नू चंगी तरह देख रही होणगियां। सांझ टीवी दा उपराला कि देश दी असल तस्वीर तुहाडे सामने लैके आण दा उपराला असी कर रहे हाँ। ए असल तस्वीर तो पावे आ, वैसे तो लोकतंत्र देश दे अंदर ए देश दे लीडर साहबानां नू देश दियां सरकारां नू समय समय ते वोटां लैण दे वास्ते इन्हां झुग्गियां झोपड़ियां तक जाना पैंदा है, पर
वो की किया जाए जो अखा बंद करके जान सिर्फ वोट तकरी झाक होड़ है इन्हों जे असल हालात है उन्होंने जानने की लौड़ है वोटों तो बाद साढ़े लीडर साहबाना इन तक पहुँच कर पता लग सके कि ये किमें का गुजारा करते हैं तो देश की जी असल तस्वीर है ये देख के लोग देशों विदेशों के लू लीडर साहबान लोग थू थू करते हो साडे देश दियां सरकारां दे उत्ते लोड़ है देश की सरकार देश दियां सरकारां नूं इत्थों दी तस्वीर नूं बदलन दी ये असी दिखाई है तुहानू देश की असल तस्वीर जे किसी ने देखना होवे जे इन्हां ने जिहड़े एड्रैस दस्से ने तुसीं खुद जाके भी उत्थे बनारस दे विच देख सकदे हो जिहड़े साल बाद झोने की कटाई तो कंबाइना के मगर थोड़ा थोड़ा किरदा जोड़ा झोना है वो चुगण के वास्ते ये पंजाब दे विच चोगा इकट्ठा करन दे वास्ते आते हैं। मैनू उम्मीद है कि देश दियां सरकारां नूं यह अज की तस्वीर है कितें ना कितें जरूर चुभेगी चुभनी चाहीदी है पर आस भी करदा जिवें वोटां दे दिनां दे विच इन्हां तक तुसीं पहुँच करदे हो अपनी गड्डियां लाम लश्कर लैके ते इन्हां दे हालात जानण दे लई जिहड़ी असल तस्वीर तुहानूं असां दसी है ये हालात जानण लई भी तुसीं पहुँचोगे। तुसीं देखदे रहो सांझ टीवी निर्मल गुड़ा दे नाल गगन कैमरामैन धन्नवाद। ਨਵੀਆਂ ਤੇ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਖਣ ਲਈ ਸਾਡਾ YouTube ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਸਾਂਝ ਟੀਵੀ ਤੇ ਸਿਰਫ ਖਬਰਾਂ ਜਾਣਨ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਸੱਭਿਆਚਾਰਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਖਾਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਸ਼ਲ ਇਸ਼ੂ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਇਸ਼ੂ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਦੇ ਲਈ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਆਪਣਾ YouTube ਚੈਨਲ ਸਾਂਝ ਟੀਵੀ।